Here, the next question is, if I am writing the NIFT entrance exam, I know myself, okay, I have to attempt the paper. What should I do while writing the test of CAT paper, creative ability test? What all things we should take care of during the creative ability test? So, creative ability test ke liye, because that's a major concern, like, you know, aapka 50% marks hai creative ability mein. Or this is gonna play a really a major role because hum har ek saal ki cut up dekhe. 2018 cut up was 50.28. 2017 cut up was for general category is 48.46. I'm talking about the first round. Or creative ability test ka first round mein weightage kitna hai? 50. Again, I'll make it clear. What I'm talking about 50 is aapka total marks 100 jo hai. Out of three exam, creative ability test, general ability test and situation test. Usme 50% weightage jo hai, wo creative ability test ka hai, 30% aapka general ability test ka hai, 20% aapka situation test ka hai. Tino exam, even though 100 marks ka hi hona hai. But like I'll make it more simple. If you are writing a creative ability exam or general ability exam on 28th this month, तो क्रिएटिव एबिलिटी में अगर आपको आउट ऑफ 100 80 मार्क्स आते हैं तो यू हैव योर स्कोर इज 40, स्केल डाउन कर दिया जाएगा. जनरल एबिलिटी में आउट ऑफ 100 अगर आप 50 स्कोर करते हो तो वेटेज इज 15. सो ऑल टुगेदर नाउ योर स्कोर इज 55. सो दैट्स अ डिफरेंट 50 वहां लाने पे आपने जो है स्कोर कितना करा 15 गैट में. अगर ड्रॉइंग में 50 लाया तो दैट इज 25. सो आई होप इट्स somewhat it's clear for you guys. Agar aapne situation test ye second round hai wahan pe agar aap 50 laoge, so then your score is only 10 because the weightage is 20. I'll come back for the CAT paper. What is the basic things which we need to take care is just keep in a mind from now jo aapko CAT ke liye time dena hai preparation mein, aur aapko do teen cheezon pe dhyan rakhna hai. The first point which is very important is hamari creative thinking skill. जो हम किसी प्रोडक्ट को क्रिएटिव वे से कैसे प्रेजेंट करेंगे, क्वेश्चंस जो है जैसे क्वेश्चन 2018 का थिंक अबाउट योरसेल्फ एंड डिपिक्ट योरसेल्फ इन अ ज्योमेट्रिक बॉक्स, कलर डालो आप, या कोई आप प्रोडक्ट बना रहे हो डिटेलिंग करो अपने बारे में सोच के, या आप कोई फोल्ड ड्रॉ या ये कर रहे हो. तो जैसे अगर क्वेश्चन आ रहा है टू यू नो टू सो इन अ फोर स्टेप टू लाइक यू नो हाउ टू फोल्ड लाइक यू नो लेट्स आई रीड दिस क्वेश्चन इज draw the process of any one of the following in a four step like you know sequences, four boxes given below, folding a paper into a boat, folding a paper into a boat. Yahan pe kya hai aapki skill ko dekha ja raha hai, jo aap ek boat paper boat jo school mein kai baar aapne banaya hoga, aapne kai baar hi kara hoga, bahut hi essential. Kya aap apne aap ko yaad kar pa rahe ho? Tino question number 1 dekhe hum, uska option number 1 बोर्ड फोल्ड करना है. क्वेश्चन नंबर 2 आपको बैग डिजाइन करना है, अपने लिए करना है, कहां जा रहे हो आप? वेडिंग, पिकनिक, शॉपिंग. आप सबने वेडिंग भी अटेंड किया होगा, पिकनिक भी अटेंड किया होगा और शॉपिंग भी गए होंगे. तो इट्स ऑल अबाउट यू. अगेन थर्ड वन, ज्योमेट्रिकल शेप से खुद को डिपिक करना और कलर उसमें डालना. तो इट्स ऑल अबाउट यू. सो वेरी नो लाइक यू नो इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हमें ये देखना है जो हम अपने आप को कैसे एक्सप्रेस करते हैं. It is about expression about yourself rather than your drawing ability. Where we lack, we think drawing अच्छी है मेरी और I am not good in drawing. दो mindset है, या तो बहुत ही अच्छी है मैं बहुत बढ़िया कर सकता हूं, या मेरा drawing अच्छा नहीं है मेरे से नहीं होगा. तो ये mindset को exam hall में carry नहीं करना है. You know drawing or you don't know drawing doesn't matter a lot. If you are in practice or if you are able to execute on paper your ideas and concept, that is more than enough. Now अब देखना पेपर फोल्ड होता कैसे, राइट? दूसरा क्वेश्चन था उसमें इलेक्ट्रिक बल्ब इन अ होल्डर, रिप्लेसिंग एन इलेक्ट्रिक बल्ब इन अ होल्डर. पेपर बोट और इलेक्ट्रिक बल्ब दोनों आसान है. बल्ब भी आप में से मैक्सिमम लोगों ने आई होप लाइक आपने घर में कभी बल्ब तो चेंज करा हो, तो वो विजुअलाइजेशन होना चाहिए, वो रिकॉल पावर होना चाहिए, जो भैया मैंने आंखें बंद करी और मुझे याद आ रहा है जो ऐसे किया है. सो दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. इन द नेक्स्ट सेशन we will show you in fact the 2018 के question को कैसे attempt करेंगे with the example, solve किया हुआ paper भी हम लेके आएंगे आपके लिए 2018 का. ये video का main agenda ये है जो आप सोचना वैसे शुरू करो, आप ये believe करना शुरू करो जो आप कर सकते हो,
मैक्सिमम बच्चे जो एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए बहुत जरूरी है सेल्फ बिलीव, जो बेस्ट कर सकते हैं एग्जाम में। सो कैसे ये होगा, क्वेश्चन नंबर वन जो है, अगर ये स्टेप ड्राइंग आया या ऐसा कुछ आपके लिए आया या आपके लिए कंपोजिशन आ गया, जैसे कि आप 2017 के क्वेश्चन में जाएंगे तो दे हैव गिवन अ कंपोजिशन, द कंपोजिशन वॉज अ व्यू ऑफ ट्रैफिक सिग्नल, यहां पे स्टेप ड्राइंग आ रहा है वहां पे व्यू ऑफ ट्रैफिक सिग्नल, वो भी आपके डेली लाइफ स्टाइल से एक्सपीरियंस है। क्वेश्चंस आउट ऑफ द बॉक्स आज तक नहीं आए, आई पर्सनली बिलीव आई डीपली स्टडी द ऑल क्वेश्चन, जो आपके डेली एक्सपीरियंसेस और चैलेंजेस बेस्ड प्रॉब्लम आ रहे हैं जो हर एक दिन आप सॉल्व कर रहे हो। तो आपको क्या ध्यान रखना है, एबिलिटी ऑफ प्रेजेंटेशन ऑफ योर क्वेश्चन एंड आप कैसे उसको प्रेजेंट करते हो नीटली, दैट्स इट। क्वेश्चन नंबर सेकेंड और थर्ड के लिए ध्यान देना है जो हाउ क्रिएटिव यू आर। अब क्रिएटिविटी क्या होती है, आपका स्किल, आप क्या पसंद, जैसे आपके बारे में, आपके बारे में तो व्हाट यू रियली लाइक, प्लीज ट्राई टू रिकॉल, डोंट स्टॉप योर सेल्फ। आप जैसे शुरू करोगे माइंड मैपिंग और ब्रेन स्टॉर्मिंग, आप देखोगे या आई एम अ सिंगर, आई लव सिंगिंग, आई एम लाइक यू नो आई एम अ डांसर, दिस इज माई हॉबी एंड आई लव क्रिकेट, तो उन चीजों को अपने प्रोडक्ट में लाओ थ्रू द फॉर्म एंड शेप, वो आना चाहिए रेंडरिंग में, वो आनी चाहिए हमारी डिटेलिंग में, उसके बेसिक शेप होने चाहिए हमारे बैक पे, वो चीजें आनी चाहिए हमारे ज्योमेट्रिक बॉक्स में, जो कि आई वॉन्ट टू बिकम अ सिंगर, आई वॉन्ट टू बिकम अ क्रिकेटर, वो कलर जो है वो दिखना चाहिए। दैट इज कॉल्ड द एसेंस, दैट इज कॉल अबाउट योर सेल्फ द ऑन लाइक यू नो प्रेजेंटेशन। सो आई विल मेक श्योर आई विल शो यू कपल ऑफ पेपर्स ऑफ 2018 इन लाइक यू नो इन आवर नेक्स्ट एडिशन, बट अभी के लिए I'll just say, don't bother about your CAT paper. CAT paper के लिए daily आपके आसपास क्या चीजें हो रही है, life experiences क्या है, या आपने क्या करा है उसको experience करो, क्योंकि कोई भी questions, किसी भी ऐसे questions में मैं नहीं देख रहा हूं ये चीजें हैं। 17 का example दिया मैंने आपको, traffic signal का आपको view draw करना है। 18 का example दिया, boat और bulb draw करना है। Let's take the example of 2016. So आपको draw करना है, देखो आपको अगर 16 देखे तो टेक्सटाइल प्रिंट डिजाइन करने आया है। सो अब टेक्सटाइल प्रिंट जो है फुटवेयर प्रोडक्ट टेबल लाइक यू नो टेक्सटाइल प्रिंट अगर जो है आपको डिजाइन करना है या फुटवेयर प्रोडक्ट डिजाइन करना है, क्लोदिंग टिल प्रोडक्ट डिजाइन करना, आप देखो आप 16 और 18 में कितनी सिमिलरिटी है। अ फुटवेयर प्रोडक्ट, अ टेबल यूटिलिटी प्रोडक्ट, अ क्लोदिंग यूटिलिटी प्रोडक्ट, ये सारी चीजें आपके रिलेट करती है बैग से, क्योंकि आप ब्रॉडर एस्पेक्ट में डेली लाइफ स्टाइल प्रोडक्ट का प्रैक्टिस अगर आप कर रहे हो तो 16 में भी आप एग्जाम क्लियर कर सकते हो, 18 में भी क्लियर कर सकते हो और 19 में भी क्लियर कर सकते हो। तो यहां पे पॉइंट आती है जो डेली लाइफ स्टाइल प्रोडक्ट वी हैव टू नोटिस अराउंड अस, अगेन एवरी डे एक्सपीरियंस। सो दैट्स व्हाट आई एम सेइंग, सो प्लीज नोटिस द थिंग अराउंड यू, डोंट गो, नथिंग इज कमिंग बियॉन्ड योर सराउंडिंग, डोंट यू डोंट नीड टू रेफर एनी बुक और एनी यू नो पर्टिकुलर थिंग्स राइट नो, अपने आसपास के एक्सपीरियंस को जीना शुरू करो। आप टेक हेल्प फ्रॉम नियरेस्ट पहल सेंटर, पैन इंडिया वी आर हैविंग अ 34 सेंटर अक्रॉस द पैन इंडिया एंड आवर एक्सपर्ट्स आर फ्रॉम NIFT, NID, IIT एंड दे आर रेडी टू हेल्प यू। यू कैन वॉक इन, यू कैन टेक हेल्प, नोबडी विल से यू नो एंड वी आर हियर टू हेल्प यू। और अगर आप बहुत दूर हो, यू कैन नॉट रीच टू नियरेस्ट सेंटर, प्लीज कॉन्टेक्ट अस ऑनलाइन, विल मेक श्योर दैट विल क्लियर ऑल योर डाउट। तो इसमें आप ध्यान दोगे सारी चीजें रिलेट कर रही है। सो बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ दिस वीडियो इज विच वी आर डिस्कसिंग राइट नाउ इज क्रिएटिव एबिलिटी टेस्ट पेपर जो हमारा है। सो ऑन दिस टेस्ट पेपर आपके सारे क्वेश्चन जो होंगे या पैटर्न जो आपका होगा जो आपको सॉल्व करना है वो डेली लाइफ स्टाइल एक्सपीरियंस के बेस पे है। 2018 विल टेक द एग्जाम्पल, दे हैव गिवन अस given you to draw boat in 4 step, they have given you to bulb draw in 4 step, they have given you to draw a bag, okay, for wedding, picnic and shopping, they have given you question to think about yourself or geometric box mein khud ko jo hai apne emotions ko apne aap ko aap dikhao pictorial geometric box mein aur use color karo। 17th ka question hai jaise traffic signal को आपको ड्रॉ करना है, इट्स अ कंपोजिशन यू लैंड। 2016 अगर हम देखें तो क्वेश्चन इज टू लाइक यू नो डिजाइन अ बिलो मेंशन प्रोडक्ट, टेक्सटाइल प्रिंट, फुटवेयर प्रोडक्ट,
यूटिलिटी प्रोडक्ट और क्लोदिंग प्रोडक्ट। सो ये क्या है, हमारे डेली लाइफ स्टाइल पे बेस्ड एक्सपीरियंसेज हैं। तो अपने डेली लाइफ स्टाइल को इंजॉय करना शुरू करो, आप आज से उसे जीना शुरू करो नेक्स्ट सेवन डेज में, विच गोना हेल्प यू अ लॉट इन योर इंटरेस्ट। सो दैट इज ओवरऑल लाइक यू नो इट्स काइंड ऑफ माई लाइक यू नो माई गाइडलाइन एंड माई मेंटरशिप फॉर यू गाइज, जो अभी से उसे जीना शुरू करो, आप उसे इंजॉय करना शुरू करो, आप बहुत कुछ सीख के जाओगे जो एग्जाम में आप करके आओगे आई नो। एंड देन आप ये बोलोगे, कुछ बच्चों की ये प्रॉब्लम है अभी जो नो आई एम नॉट एबल टू ड्रॉ और एग्जीक्यूट थिंग्स विच आई कांट सी, सो देन यू शुड हैव टू हैव अ प्रैक्टिस, ड्रॉइंग के लिए बेसिक प्रैक्टिस करना शुरू करो, जो आसपास चीजें देखती है उसको ड्रॉ और एग्जीक्यूट करना शुरू करो आप, जो कि आई हैव सीन इन अ किचन और ड्रॉइंग रूम आउटसाइड सिटी अराउंड, आप उसे ड्रॉ करो। इफ यू आर नॉट एबल टू ड्रॉ प्रॉपरली अगेन यू गो फॉर नेक्स्ट स्टेप, टेक द पिक्चर, अब पिक्चर 2D आ गया फिर उसे ड्रॉ करने का कोशिश